वाहेगुरु वाहेगुरु सतनाम
टूटिया अंधेरा चंद चिड़िया, मिट्टिया अंधेरा चंद चिड़िया। Oh,
भंडारे लाल पातशाह जी का जदों अवतार होया माता तृप्ता जी दे घर पिता मेहता कालू जी दे घर दौलतां दाई ने पहला दर्शन गुरु नानक साहब जी का दौलतां दाई ने किया आख्या मेरे हथां विच अनेकां बच्चियां ने जन्म लिता है पर ए तां बच्चा ही कोई ए तां बालक ही कोई अनोखा बालक है। जदों धन गुरु नानक पातशाह दा अवतार होया प्रकाश होया आगमन होया जन्म लैंदियां बच्चे रोन लगदे पर ए बालक तां मुस्कुरा रहा सी साध सिंह जपो श्री सारी कोठड़ी जगमगा गई
पता नहीं इक्के वीरां पता नहीं कितने सूरज चढ़ गए। सारी कोठड़ी विच ऐसी खुशबू सुगंधी फैल गई, पता नहीं कितने चंदन दे बूटे लग गए। सात सिगत जब श्री दौड़ के आई दौलतां दाई बार ते आके कालू मैं तानू दित्ती वधाई। कालू जी वधाएं ताडे कल लाल प्रगट होए। प्यार नाल जपो श्री बुक मोरां दी कालू जी ने दित्ती दौलतां दाई नू। ते फिर पहुंचे परोहित पंडित हरदयाल दे घर अद्धी रात दा वेले। जा बुआ खड़काया, पंडित जी ने बुआ खोलिया दरवाजा खोलिया देखिया साडे इलाके दे पटवारी मेहता कालू जी खड़ोते। चेहरे ते मुस्कुराहट वेखी ते आखिया पंडित हरदयाल जी कहन लगे लगदा है परमेश्वर ने तुहाडे घर खुशियां भेजियां। सच आखिया जी वडेरी उम्र विच पुत्र होया। सात सिंह जपो श्री इस वेले होया इतने वजे होया। वेखो ना ये बालक कैसा है, इदा बनाओ ना जन्म पत्री। पत्री लिखन लगा ते पंडित हरदयाल दी कलम रुक गई। क्यों पंडित जी लिखदे क्यों नहीं, क्या ये बच्चा भारू है साडे ते, क्या ये सानू दुख दे देगा। कई बच्चे दुख देने वास्ते पैदा होंदे मां पिया। पंडित दे नैन कटोरे भर आए आख्या इवें ना आख, ये तुहानू दुख देन नहीं आया, ये तां सारे संसार नू सुख देन आए। ये तां जगत जलंदे नू ठारन आए हन। जे मेरी भविष्यवाणी सच्ची है ते मैं सच कहना कालू जी तुहाडे घर नारायण आए हन, तुहाडे घर हरि आप आए हन। आप नारायण कला तार जग में परवरियो, निरंकार अकार जोत जग मंडल करे। सच मुझ फिर धन गुरु नानक पातशाह जद आए तो की होया। भाई गुरदास जी कहते सतगुर नानक प्रगटिया मिट्टी धुंद जग जानन गोवा। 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 सतगुर नानक प्रगटिया मिट्टी धुंद जग जानन।
ਵਿਕਟ ਹੋਆ ਗੁਰਮੁਖ ਗਲ ਵਿੱਚ ਪ੍ਰਗਟ ਹੋਆ ਗਲ ਵਿੱਚ ਪ੍ਰਗਟ ਹੋਆ ਗਲ ਵਿੱਚ ਪ੍ਰਗਟ ਹੋਆ ਸਤਿਗੁਰ ਨਾਨਕ ਪ੍ਰਗਟਿਆ ਜਪੋ ਸਤਿਗੁਰ ਨਾਨਕ ਪ੍ਰਗਟਿਆ ਮਿੱਟੀ ਧੁੰਦ ਜਗ ਚਾਨਣ ਚਿੰਨ ਕਰਦੇ ਸਨ ਜਦੋਂ ਧੁੰਦ ਛਾਈ ਹੋਵੇ ਨਾ ਤੇ ਰਸਤਾ ਨਜ਼ਰ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦਾ ਜਦੋਂ ਧੰਨ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਜੀ ਸੰਸਾਰ ਤੇ ਆਏ ਉਸ ਵੇਲੇ ਵੀ ਪਾਪਾਂ ਦੀ ਧੁੰਦ ਛਾਈ ਸੀ ਕਲ ਜੁਗੀ ਜੀਵ ਪਾਪਾਂ ਵਿੱਚ ਗਲਤਾਨ ਸਨ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਅੰਮ੍ਰਿਤ ਵੇਲਾ ਯਾਦ ਨਹੀਂ ਸੀ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਪਰਮੇਸ਼ਰ ਦਾ ਅੰਮ੍ਰਿਤ ਨਾਮ ਯਾਦ ਨਹੀਂ ਸੀ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਧਰਮ ਦੀ ਕਿਰਤ ਯਾਦ ਨਹੀਂ ਸੀ ਸਾਰੇ ਅਹੰਕਾਰ ਜੇ ਕੋਈ ਧਨਵਾਨ ਹੈ ਤਾਂ ਧਨ ਦੇ ਅਹੰਕਾਰ ਵਿੱਚ ਜੇ ਕੋਈ ਰਿੱਧੀਆਂ ਸਿੱਧੀਆਂ ਪਾ ਕੇ ਬੈਠਾ ਤਾਂ ਉਹ ਰਿੱਧੀਆਂ ਸਿੱਧੀਆਂ ਦੇ ਅਹੰਕਾਰ ਵਿੱਚ ਚਾਰੇ ਪਾਸੇ ਜਗਤ ਜਲ ਰਿਹਾ ਤੇ ਜਗਤ ਜਲਿੰਦੇ ਨੂੰ ਠਾਰਨ ਲਈ ਨਿਰੰਕਾਰ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਬਣ ਕੇ ਧਰਤੀ ਤੇ ਆਏ ਪਿਆਰ ਨਾਲ ਜਪੋ ਸ੍ਰੀ ਇੱਕ ਵੀਰਾਂ ਪਿਆਰ ਨਾਲ ਆਖੋ ਧੰਨ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਤਾਰਿਆ ਜਹਾਨ ਲਾਇਆ ਅਭਿਮਾਨ ਜਿੰਨੀ ਦਰਸ਼ਨ ਪਾਇਆ ਜਿੰਨੀ ਤੁਧ ਨੂੰ ਧਨ ਕਿਹਾ ਤਿੰਨ ਜਮ ਨੀੜ ਨਾ ਆਇਆ ਜੋ ਇੱਕ ਵੀਰਾਂ ਪਿਆਰ ਸੇ ਵੀ ਬੋਲ ਦੇਗਾ ਨਾ ਧੰਨ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਗੁਰੂ ਗ੍ਰੰਥ ਸਾਹਿਬ ਦੀ ਬਾਣੀ ਕਹਿ ਰਹੀ ਹੈ ਉਸਦੇ ਨੇੜੇ ਦੁੱਖ ਕੀ ਜਮ ਦੂਤ ਵੀ ਨਹੀਂ ਆਉਣਗੇ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਜੀ ਦੇ ਨਾਮ ਵਿੱਚ ਏਡੀ ਬਰਕਤ ਹੈ ਪਿਆਰ ਨਾਲ ਜਪੋ ਸ੍ਰੀ ਆ ਜਦੋਂ ਇਹ ਫਾਰਮ ਲਿੱਤਾ ਜਸਬੀਰ ਸਿੰਘ ਜੀ ਨੇ ਮੈਦਾਨ ਸਾਹਿਬ ਇਸਦਾ ਨਾਂ ਰੱਖਿਆ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਮੈਦਾਨ ਫਾਰਮ ਤੇ ਜਦੋਂ ਧੰਨ ਗੁਰੂ ਗ੍ਰੰਥ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਦਾ ਇੱਥੇ ਪ੍ਰਕਾਸ਼ ਹੋਇਆ ਪਹਿਲੀ ਵਾਰ ਤੇ ਕੀਰਤਨ ਹੋਇਆ ਤੇ ਇਹਨਾਂ ਸਾਰੇ ਪਰਿਵਾਰ ਦੇ ਸਿਰ ਗੁਰੂ ਗ੍ਰੰਥ ਸਾਹਿਬ ਅੱਗੇ ਝੁਕ ਗਏ ਕਹਿਣ ਲੱਗੇ ਅੱਜ ਤੋਂ ਇਹ ਮੈਦਾਨ ਫਾਰਮ ਨਾ ਹੋਵੇ ਇਹ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਫਾਰਮ ਹੋਵੇ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਦੇ ਨਾਂ ਦੀ ਬਰਕਤ ਦੱਸ ਰਿਹਾ ਪੰਡਿਤ ਛਬੀਲ ਦਾਸ ਜੀ ਆਉਂਦੇ ਸਨ ਇੱਥੇ ਬਹੁਤ ਪੁਰਾਣੀ ਬਾਤ ਹੈ ਮਹਾਰਾਜ ਸੰਤ ਸੁਜਾਨ ਸਿੰਘ ਜੀ ਦੇ ਪਾਸ ਕੀਰਤਨ ਕਰਦੇ ਸਨ ਗੁਰਭਾਈ ਸਨ ਤੇ ਦੱਸਦੇ ਸਨ ਬਈ ਜਦੋਂ ਇਹ ਮੈਦਾਨ ਫਾਰਮ ਸੀ ਤੇ ਸਿਰਫ ਪਰਿਵਾਰ ਆਉਂਦਾ ਸੀ ਮੈਦਾਨ ਪਰ ਜਦੋਂ ਤੋਂ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਫਾਰਮ ਨਾਂ ਰੱਖਿਆ ਨਾ ਇਹ ਥਾਂ ਤਾਂ ਤੀਰਥ ਬਣ ਗਈ ਹੈ ਇਹ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਵਚਨ ਸਾਧ ਸਿੰਘ ਜਿੱਥੇ ਗੁਰੂ ਗ੍ਰੰਥ ਸਾਹਿਬ ਦਾ ਪ੍ਰਕਾਸ਼ ਹੋਵੇ ਜਿੱਥੇ ਧੰਨ ਗੁਰੂ ਗ੍ਰੰਥ ਸਾਹਿਬ ਦੇ ਅਖੰਡ ਪਾਠਾਂ ਦੀ ਲੜੀਆਂ ਚੱਲਣ ਜਿੱਥੇ ਧੰਨ ਗੁਰੂ ਗ੍ਰੰਥ ਸਾਹਿਬ ਦੇ ਸਾਜੇ ਨਿਵਾਜੇ ਮਹਾਂਪੁਰਖ ਕੀਰਤਨੀਏ ਸਾਧ ਸੰਗਤ ਚਰਨ ਪਾਵੇ 68 ਤੀਰਥ ਜੈ ਸਾਧ ਪੱਗ ਤਰੇ ਤਾਂ ਬੈਕੁੰਠ ਜੈ ਨਾਮ ਉਚਰੇ ਵਿਚਾਰਨ ਕਰੋ ਸ੍ਰੀ ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਇਹ ਧਰਤੀ ਅੱਜ ਪਵਿੱਤਰ ਹੋ ਗਈ ਹੈ ਗੁਰੂ ਗ੍ਰੰਥ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਦੇ ਆਉਣ ਨਾਲ ਧਿਆਨ ਦੇਣਾ
ਇਹ ਬਰਕਤ ਗੁਰੂ ਗ੍ਰੰਥ ਸਾਹਿਬ ਦੀ, ਇਹ ਬਰਕਤ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਦੇ ਨਾਮ ਦੀ ਹੈ। ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਇਹ ਅੱਜ ਧਰਤੀ ਪਵਿੱਤਰ ਹੋ ਗਈ ਹੈ ਸਤਿਗੁਰਾਂ ਦੇ ਆਇਆਂ ਇੱਥੇ ਬਾਣੀ ਪੜਿਆ ਸਾਧ ਸੰਗਤ, ਜੇ ਧਰਤੀ ਪਵਿੱਤਰ ਹੋ ਸਕਦੀ ਹੈ ਜਿਸ ਦੇ ਹਿਰਦੇ ਵਿੱਚ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਦਾ ਨਾਮ ਵਸ ਜਾਏਗਾ ਉਸਦਾ ਹਿਰਦਾ ਵੀ ਪਵਿੱਤਰ ਹੋ ਜਾਏਗਾ। ਗੁਰੂ ਗ੍ਰੰਥ ਸਾਹਿਬ ਮਹਾਰਾਜ ਕਹਿ ਰਹੇ ਤਨ ਤਨ ਸੁਭਾਵਾ ਸੋ ਸਰੀਰ ਥਾਨ ਹੈ ਜਿੱਥੇ ਮੇਰਾ ਗੁਰੂ ਤਰੇ ਵਿਖਾ। ਆ ਬੇਬੇ ਨਾਨਕੀ, ਇੱਕ ਤਾਂ ਨਨਕਾਣਾ ਸਾਹਿਬ ਹੈ ਨਾ ਜਿੱਥੇ ਨਾਨਕ ਜੀ ਆਏ, ਉਸ ਥਾਂ ਨੂੰ ਨਨਕਾਣਾ, ਨਾਨਕ ਦਾ ਆਣਾ, ਨਨਕਾਣਾ ਸਾਹਿਬ ਬਣ ਗਈ, ਧਰਤੀ ਤੀਰਥ ਬਣ ਗਿਆ। ਤੇ ਬੇਬੇ ਨਾਨਕੀ ਦੇ ਹਿਰਦੇ ਵਿੱਚ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਵਸਦਾ ਸੀ ਤੇ ਬੇਬੇ ਨਾਨਕੀ ਦਾ ਹਿਰਦਾ ਵੀ ਤਾਂ ਨਨਕਾਣਾ ਸਾਹਿਬ ਹੋ ਗਿਆ। ਉਚਾਰਨ ਕਰੋ ਸ੍ਰੀ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ। ਰਾਏ ਬੁਲਾਰ ਦਾ ਵੀ ਹਿਰਦਾ ਨਨਕਾਣਾ ਬਣ ਗਿਆ ਕਿਉਂਕਿ ਹਰ ਵੇਲੇ ਅੰਦਰ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਦਾ ਸਿਮਰਨ ਚੱਲ ਰਿਹਾ। ਤੇ ਬਾਬਾ ਆਨੰਦ ਸਿੰਘ ਜੀ ਦਾ ਹਿਰਦਾ ਵੀ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਦਾ ਘਰ ਬਣ ਗਿਆ। ਉਚਾਰਨ ਕਰੋ ਸ੍ਰੀ ਵਾਹਿਗੁਰੂ। ਜਿਨ ਨਾਨਕ ਸਤਿਗੁਰ ਪੂਜਿਆ ਤਿੰਨ ਘਰ ਪੂਜ ਕਰਾ। ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਦੀ ਪੂਜਾ ਕੀਤੀ ਹੈ, ਧਿਆਨ ਦੇਣਾ, ਮਹਾਂਪੁਰਖ ਬਚਨ ਕਰਦੇ ਸਨ, ਜਿਹੜਾ ਆਪਣੇ ਮਾਤਾ ਪਿਤਾ ਕੀ ਸੇਵਾ ਕਰਦਾ ਅੱਗੋਂ ਬੱਚੇ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਸੇਵਾ ਕਰਦੇ। ਪਰ ਜੋ ਆਪਣੇ ਸਤਿਗੁਰੂ ਦੀ ਸੇਵਾ ਕਰਦਾ ਸਾਰੀ ਸ੍ਰਿਸ਼ਟੀ ਉਹਦੀ ਸੇਵਾ ਵਿੱਚ ਲੱਗ ਜਾਂਦੀ ਹੈ। ਜਾਂ ਤੂੰ ਮੇਰੇ ਵੱਲ ਹੈ ਤਾਂ ਕਿਆ ਮੋਏ ਛੰਦਾ, ਤੁਧ ਸਭ ਕੁਛ ਮੈਨੂੰ ਸੌਂਪਿਆ, ਜਾਂ ਤੇਰਾ ਬੰਦਾ ਲਖਮੀ ਤੋਟ ਨ ਆਵਈ ਖਾਏ ਖਰਚ ਰਹਿੰਦਾ, ਲੱਖ 84 ਮੇਦਨੀ ਸਭ ਸੇਵ ਕਰਨ ਦਾ, 84 ਲੱਖ ਜੂਨ ਜਪਣ ਵਾਲੇ ਦੀ ਪ੍ਰਕਰਮਾ ਕਰਨ ਲੱਗਦੀ ਹੈ, ਸਾਰੇ ਸੇਵਾ ਵਿੱਚ ਖਲੋ ਜਾਂਦੇ ਨੇ ਜਪਣ ਵਾਲਿਆਂ ਦੀ। ਪਤਾ ਨੀ ਕਦੋਂ ਜਪਣ ਵਾਲੇ ਦੀ ਨਜ਼ਰ ਸਾਡੇ ਤੇ ਪਵੇ ਤੇ ਸਾਨੂੰ ਕੋਈ ਸੇਵਾ ਚ ਬਖਸ਼ੇ। ਵਿਚਾਰਨ ਕਰੋ ਸ੍ਰੀ, ਲੱਖ 84 ਮੇਦਨੀ ਸਭ ਸੇਵ ਕਰਨ ਦਾ, ਇਹ ਵੈਰੀ ਮਿੱਤਰ ਸਭ ਕੀਤੀਆਂ ਨੇ ਮੰਗੇ ਮੰਦਾ, ਲੇਖਾ ਕੋਈ ਨਾ ਪੁੱਛਈ ਜਹਰ ਬਖਸ਼ਣ ਦਾ, ਉਹਦਾ ਲੇਖਾ ਕੋਈ ਨੀ ਪੁੱਛ ਸਕਦਾ, ਧਰਮ ਰਾਜ ਵੀ ਉਹਦਾ ਲੇਖਾ ਨਹੀਂ ਪੁੱਛ ਸਕਦਾ ਜੇ ਜਿਹਦਾ ਲੇਖਾ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਪਾੜ ਦੇਵੇ। ਧਿਆਨ ਦੇਣਾ ਸੱਜਣ ਠੱਗ ਜਦੋਂ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਸਾਹਿਬ ਦੇ ਚਰਨਾਂ ਤੇ ਆ ਕੇ ਟੱਠਾ ਤੇ ਆਖਿਆ ਬਾਬਾ ਤੂੰ ਮੈਨੂੰ ਜਿਵਾਉਣ ਆਇਆ ਤੇ ਮੈਂ ਤੈਨੂੰ ਮਾਰਨ ਦੀਆਂ ਪਿਆ ਸੋਚਣਾ। ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਆਖਿਆ ਸੱਜਣਾ ਕਿਤਨੇ ਕੁ ਮਾਰੇ ਨੇ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਪਤਾ ਨੀ, ਮਾਰ ਮਾਰ ਕੇ ਹੱਡੀਆਂ ਦੇ ਖੂਹ ਭਰ ਛੱਡੇ, ਪੈਸੇ ਦੀ ਲਾਲਚ ਪਿੱਛੇ, ਧਨ ਦੇ ਲੋਭ ਪਿੱਛੇ। ਮੇਰੇ ਜੀਵਨ ਵਿੱਚ ਇੱਕ ਨਿਸ਼ਾਨਾ ਹੀ ਮਿਲ ਗਿਆ, ਬਸ ਧਨ ਹੀ ਇਕੱਠਾ ਕਰਨਾ, ਚਾਹੇ ਪਾਪ ਕਰਕੇ ਕਰਾਂ ਤੇ ਚਾਹੇ ਕਿਸੇ ਦਾ ਕਤਲ ਕਰਕੇ ਕਰਾਂ। ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਨੇ ਮਾਰਗ ਬਦਲ ਦਿੱਤਾ। ਪਿਆਰ ਨਾਲ ਜਪੋ ਸ੍ਰੀ। ਧਿਆਨ ਦੇਣਾ ਪਾਪ ਵੀ ਪੁੰਨਾਂ ਬਗੈਰ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦੇ ਜੀ, ਜਿਤਨੇ ਪੁੰਨ ਹੋਣਗੇ ਨਾ ਮਨੁੱਖ ਪਾਪ ਵੀ ਉਤਨੇ ਵੱਡੇ ਕਰੇਗਾ, ਜਿਤਨੇ ਪੁੰਨ ਹੋਣਗੇ ਨਾ ਉਤਨੀਆਂ ਚੋਰੀਆਂ ਵੀ ਵੱਡੀਆਂ ਵੱਡੀਆਂ ਕਰੇਗਾ। ਤੇ ਸਾਧ ਸੰਗਤ ਜਿਸ ਵੇਲੇ ਚਰਨਾਂ ਤੇ ਆ ਕੇ ਟੱਠਾ ਸੱਜਣ ਤੇ ਪੁੱਲਾਂ ਬਖਸ਼ਾਈਆਂ, ਮੇਰੇ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਸਾਹਿਬ ਮੇਰਾ ਦੇ ਘਰ ਵਿੱਚ ਆਏ ਕਿਉਂਕਿ ਔਗਣ ਕੋ ਨਾ ਚਿਤਾਰਦਾ। ਧਿਆਨ ਦੇਣਾ ਗੁਰੂ ਗ੍ਰੰਥ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਕਹਿ ਰਹੇ ਕਦੇ ਵੀ ਸਤਿਗੁਰੂ ਔਗਣ ਨਹੀਂ ਚਿਤਾਰਦਾ, ਔਗਣ ਕੋ ਨਾ ਚਿਤਾਰਦਾ, ਗੱਲ ਸੇਤੀ ਲਾਏ। ਆਖਿਆ ਸੱਜਣਾ ਮੈਂ ਤੇਰੇ ਔਗਣ ਨਹੀਂ ਚਿਤਾਰਨੇ, ਤੂੰ ਹੁਣ ਸ਼ਰਨ ਵਿੱਚ ਆ ਗਿਆ ਨਾ, ਭੁੱਲਾਂ ਬਖਸ਼ਾ ਲਈਆਂ ਨੀ, ਜਾ ਮੈਂ ਤੈਨੂੰ ਵੀ ਬਖਸ਼ਿਆ, ਤੇਰੇ ਹੱਥੋਂ ਜਿਹੜੇ ਮਰੇ ਮੈਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਵੀ ਬਖਸ਼ਿਆ। ਕਿੱਡਾ ਵੱਡਾ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਹੈ, ਤਾਂ ਹੀ ਤਾਂ ਆਖਿਆ ਸਭ ਤੇ ਵੱਡਾ, ਸਾਰੇ ਜਪਿਓ ਮਿਲ ਕੇ, ਸਤਿਗੁਰੁ ਨਾਨਕ ਜਿਨ ਕੱਲ ਰਾਖੀ ਮੇਰੀ, ਸਭ ਤੇ ਵੱਡਾ ਸਤਿਗੁਰ ਨਾਨਕ, ਸਤਿਗੁਰ ਨਾਨਕ, ਸਤਿਗੁਰ ਨਾਨਕ, ਸਭ ਤੇ ਵੱਡਾ ਸਤਿਗੁਰ ਨਾਨਕ,
कल राखी मेरी, सतगुरु नानक, सतगुरु नानक, सतगुरु नानक, सतगुरु नानक, सतगुरु नानक, सतगुरु नानक। बख्श न बेटे कोई सतगुर का
दिलासा Yeah.
धन गुरु नानक साहब जी नू सब तो वड्डा क्यों आखिया? धन गुरु अर्जुन देव पातशाह जी ने वचन कीता, ज्ञान ध्यान किस कर्म न जाना, सार न जाना तेरी सब ते वड्डा सतगुरु नानक जी ने कल राखी मेरी। गुरु नानक साहब जी नू सब तो वड्डा क्यों आखिया? महाराज जी बचन करते सन इस वास्ते गुरु नानक साहब जी सब तो वड्डे ने कि गुरु नानक साहब जैसी निम्रता होर किसी कोल नहीं। कि हरनाम जपो श्री कोई दो दा गुरु, कोई चार दा गुरु, कोई दसां दा गुरु, पर धन श्री गुरु नानक देव पातशाह सारे जगत दे गुरु हैं। जगत गुरु गुरु नानक साहब ही है। असी सब धर्मां दा, सब महापुरखां दा सत्कार करने, पर जिथे गुरु नानक साहब जी दा आसन आंदा है ना, सात संगत ध्यान देना, ये वचन संत बाबा सुजान सिंह जी करदे सी। जिथे गुरु नानक साहब दा आसन आएगा उत्थे नौ पातशाहियां भी मत्था टेक दी। ज्ञान ध्यान किछ कर्म ना जाना, सार न जाना तेरी सब ते वड्डा सतगुरु नानक जिन कल राखी मेरी। गुरु नानक साहब जी जदों गए ना मुल्तान दी धरती ते जदों मुल्तान दी धरती ते पहुंचे, पीरां नूं जदों सिद्धां नूं सिद्धा कीता गुरु नानक ने, ते सिद्धां ने एक स्वर विच बोलिया, धन नानक तेरी वड्डी कमाई, वड्डा पुरख प्रगटिया कल जग अंदर जोत जगाई। गुरु नानक ने केड़ी जोत जगाई? सब दे हिरदे विच गुरु नानक साहब जी ने नाम दी जोत जगाई। आख्या पापां तों बचो, सच दे मार्ग ते चलो, एक अकाल पुरख ईश्वर परमेश्वर नाल जुड़ो, उसका नाम जपो, सिमरन करो, झूठे नशियां तों बचो। गुरु नानक साहब जी ने सच दा मार्ग अपने गुरसिखां नूं बख्शिया, आख्या नाम जपो, धर्म की किरत करो और वंड के छको। प्यार नाल जपो श्री। बाबा जी क्या करदे सन? वंड के छकना बंदगी है, ते दिखा के खाना ये शर्मिंदगी, ते लुको के खाना गंदगी है। प्यार नाल जपो श्री। गुरु नानक साहब जदों मुल्तान की धरती ते पहुंचे, बड़े पीर हसन कीते, बड़े पीर फकीर, पीरां दा जेड़ा मुखी सी ना बहावल हक, उन्हूं पता लगा निरंकारी जोत गुरु नानक फकीर इत्थे आए। भाई कोई ऐसा तरीका करो नानक मुल्तान की धरती ते ना आवे, क्योंकि जिथे गुरु नानक जांदा है गुरु नानक दी पूजा करन लगदे ने सब। साध संगत बोलो श्री। किते साडी पूजा तो हटी ना जान सारी, गुरु नानक नूं रोको भाई। तां नौकर दे हाथ बहावल हक फकीर ने एक दुध दा कटोरा भेजे गुरु नानक वल, ते मर्दाना बड़ा खुश होया, लो पातशाह अजे आके बैठे ही सां के पीण नूं दुध आ गया, बड़ी कृपा कीती जी। गुरु नानक साहब कहन लगे, मर्दानिया ये दुध साडे पीण लई नहीं आया, इस दुध सानू मुल्तान दी धरती तो कढ़न वास्ते आया, निकालन वास्ते। बाबा मैं समझिया नहीं। आखिया पीरां फकीरां ने ना बुझारत बुझी है, साडे अगे बुझारत पाई है, दुध दा कटोरा जिवें भरिया ना दुध नाल लभो लावो, ते मुल्तान भी पीरां नाल भरिया, नानक तेरी इत्थे कोई जरूरत नहीं, वापस चला जा। प्यार नूं जपो श्री। ते गुरु नानक साहब तां सब नूं प्यार देण आए सन, सब नूं खुशियां देण आए सन, सब नूं सच दे नाल जोड़न आए सन, सब दे अंदरों ईरखा द्वैष बुरी भावना हटा के परमेश्वर दे नाम दी जोत जगाण आए सन गुरु नानक साहब। ते साध संगत मेरे गुरु नानक साहब जी ने एक चमेली का फुल लीता
भाई गुरदास जी कहते बाबे कट कर बदलते चमेली दुध विच मिलाई। चमेली का दुध दुध दे उते जदों रखिया ना चमेली का फुल आख्या लै जा जेड़ी बुझारत तुसी पाई सी असी जवाब दे दिता है प्यार ना जपो श्री। जदों दुध का कटोरा बहावल हक का नफर नौकर वापस लियाया ते तकिया उते चमेली का दुध दुध दे उते चमेली का फुल ताड़ी मार के बोलिया नानक वड़ा फकीर जे वही नानक वड़ा फकीर है। असी बुझारत पाई सी जैसे दूध का कटोरा दूध से लबो लब भरिया विच और दूध की कोई समाई नहीं। गुरु नानक ने उते फुल टिका दिता आख्या जिस तरह फुल ने चमेली दे फुल ने अपनी थां दूध दे उते बना ली है गुरु नानक भी अपनी थां मुल्तान विच आपे ही बना लवेगा। गुरु नानक तुहानू दुख नहीं देन आया गुरु नानक तुहानू कोई तकलीफ नहीं देन आया गुरु नानक ता तुहानू नाम दी खुशबू देन आया। प्यार नाल जपो श्री तुहानू निम्रता दी खुशबू देन आया। निम्रता सब गुणों की जननी है साथ संगत निम्रता रखन नाल ता औखा वेला भी टल जाता है। प्यार नाल जपो श्री मैं तुहानू निम्रता देन आया। सारे पीर कठे हो के गुरु नानक साहब कोल आ गए। बावल हक समझदा है जे भी मैं गुरु नानक दे बराबर हाँ आके मथा नहीं टेकिया सतगुरु जी नूं हाथ मिलाने वास्ते हाथ अगे कीता जिवें कोई बराबरी दा हुंदा है ते गुरु नानक साहब जी ने भी पोला जे हाथ अगे कर दिता। कहिंदा नानक फकीर तू मुल्तान में आया तू हमारा मेहमान है आज रात की रोटी हमारे घर। बाबा कहन लगा ठीक है। प्यार नाल जपो श्री मर्दाना कहिंदा बाबा रोटी मान ली है ना ये तो बड़े हंकारी हैं। गुरु नानक बोले कोई नहीं मर्दानिया हुण जे सीधा करना है तो घर भी जाके करना पिया ते कोई गल नहीं। आखो श्री सेवक कुंभ कुंभियार गुर कड़ कड़ कटे खोट सतगुर हेठां हथ दे उत्तो मारे चोट। जिवें कुंभियार कड़े दे वल विंग कटदा है ना अंदर हाथ भी रखदा उत्तो चोट भी दिंदा। इसे तरह गुरु नानक साहब नाल प्यार भी कर दें ते नाल शब्द की चोट भी दें दें। अंदरों हाथ क्यों रखदा है कुंभियार वही कड़ा टुट ना जाए ते उत्तों हल्की हल्की चोट क्यों मारदा कड़े नूं वही दे वल विंग भी निकल जाए। प्यार नाल जपो श्री बावल हक कहन लगा नानक फकीर मेरे घर तू मेहमान बन के आ रहे हैं फिर दस ना राती रोटी नाल सब्जी केड़ी बनाऊ। गुरु नानक बोले जिथे तकल्लुफ ना होवे जिथे शर्म की दीवार ना हो पुछ लेना भी बुरा नहीं दस देना भी बुरा नहीं। फिर तू पुछीन लगया तो फिर एक काम करी जिथे होर बनावे सब्जियां अपनी मर्जी दियां ते एक पाइया गरीबी दा जरूर रख दे। कहिंदा महाराज ये गरीबी केड़ी वस्तु है केड़ा पदार्थ है कितों मिलदा है। गुरु नानक साहब कहन लगे तेरी पहुंच कितों तक। कहिंदा खुदा तक। जदों मैं नमाज पढ़ता हूं ना मुझे खुदा का इल्हाम होता है। प्यार नाल जपो श्री आवाजा आंदियां फकीर कुछ मंग रोज आवाज। मैं आज तक खुदा से कुछ नहीं मांगा। गुरु नानक बोले फिर जे नहीं मंगिया ना ते आज मंग लई। एक पाइया गरीबी दा मंग लई क्योंकि गरीबी ना मिले तो मैं कमजोर हो जाऊं। हुण ध्यान देना गुरु नानक साहब दे घर विच गरीबी दा मतलब भुखमरी नहीं है कंगाली नहीं। गुरु नानक दे घर विच गरीबी दा मतलब है निम्रता दासा पाव अंदर मन विच हलीमी आउनी। प्यार नाल जपो श्री जिवें महाराज जी वचन करदे सन
करके दान पुन सिमरन भजन परोपकार नित नेम शुभ कर्म करके अंदर अहंकार ना निम्रता एक गुरु नानक साहब निम्रता देना है। अंदर जिस वेले गुरु नानक साहब का वचन मन के गया फकीर घर सब पदार्थ तैयार होन लग पे ते उन फिक्र लगी भई गुरु नानक साहब ता रोटी ता खानगे जदों गरीबी रखन ते मिलनी खुदा दे कोलों गे ते निम्रता ता खुदा कोलों ही मिलनी है ना। ता बंदगी विच बैठा इलहाम होया फकीरा कुछ मांग बहावन खाक कहन लगा या खुदा रोज तू बोलता था ना कहता था कुछ मांग मैं नहीं मंगया आज मैं आपे मंगन लगा एक पाइया गरीबी दा तां दे एक पाइया गरीबी दा दे। आवाज आई खुदा दी किते नानक तेरे घर ता नहीं आ गया यार न जबो श्री आख्या मेरे ही घर आया मैं उंदी रोटी कीती है कि वो आखदा मैनू एक पाइया गरीबी दा नाल चाहिए। आवाज आई जब हमने ये सृष्टि बनाई तब एक शेर गरीबी आई तीन पाव नानक ले लीनी एक पाव पाछे रख दीनी एक पाव नानक ले जावे ता सारी सृष्टि लड़के मर जा यार न जब श्री खुदा कहन लगे बहावल हक फकीर जब मैं सृष्टि बनाई तो मैं एक शेर गरीबी निम्रता बनाई एक शेर निरंकार गुरु नानक साहब धरती ते जान लगे तीन पा गरीबी दे पहले ही लै गया मेरे खजान एक पाइया रह गया पता किस वास्ते तेरे वर्गा कोई फकीर आवे ते मैं विचों एक किनका दे देवां ते प्यार नाल जपो श्री अखां खुल गई कपाट खुल गए रब दे खजाने परमेश्वर दे खजाने दे तीन हिस्से नानक जी दे कोल ते मैं नानक नूं अपने बरोबर समझ रही हूं ये भुल गए साडी साध संगत ओ मनुख केडे अपोल हन जेडे गुरु नानक साहब जी नूं ना आख दिन ए संत है। बाबा नंद सिंह जी वचन करदे सन गुरु नानक दी दृष्टि जिस ते पै जाएगी ओ संत बन जांदे यार न जपो श्री गुरु नानक साहब ता अकाल पुरख परमेश्वर हन हर युग विच परमात्मा रूप धार के आया सत युग विच बामन रूप होके आए परमेश्वर जदों बल राजे नूं छलना सी ना तां परमेश्वर जी ने बामन रूप धारिया बामन बामन मतलब 52 उंगलां कद सी एडा छोटा रूप धार के आया क्योंकि बल राजे नूं छलना सी सत युग ते माणियो छलियो बल बामन पायो गुरु ग्रंथ साहिब जी कहिंदे त्रेता ते माणियो राम रघुवंश कहायो जदों त्रेता युग आया तां परमेश्वर श्री राम जी दे रूप भी धरती दे द्वापर युग आया तां श्री कृष्ण दे रूप विच आए ते जदों कल युग आया तां परमेश्वर नारायण गुरु नानक दे रूप विच आ गए। साध संगत शरीर बदल गए नाम बदल गए पर जोत ओई है प्यार नाल जपो श्री सत युग ते माणियो छलियो बल बामण पायो त्रेता ते माणियो राम रघुवंश कहायो द्वापर कृष्ण मुरार कंस कृतारत कियो उग्र सैन को राज अभय भगतें जन दियो कल युग प्रमाण नानक गुर अंगद अमर कहायो श्री गुरु राज अब चल अटल आद पुरख फुरमाए। जिस वेले बावल हक ने दर्शन किते गुरु नानक दे आके ते चरना ते साथ संगत बोलो श्री बाबा मैं बोल गया मेनू भी निम्रता दे मेनू भी दासा भाव दे। गुरु नानक बोले बहावल हक कितनी भी अच्छी फसल हो जावे खेती हो जावे किसान की पर जे ओ वाड़ी ना लावे ते पशु आके खराब कर दे। इसे तरह कोई महापुरख कोई फकीर पीर पैगंबर धरती ते आके नाम दी कमाई करे ते अहंकार कर लैंदा है ते फिर अहंकार रूपी पशु ओदी कीती होई कमाई नु खराब कर देंदा है। प्यार नाल जपो श्री जे परमेश्वर ने जे खुदावंद करीम ने तेनू दातां दित्तियां ना किसे दा बुरा ना कर ओदे नाल भला कर। साध संगत बोलो श्री गुरु नानक सब दा भला करन आए आओ एक बारी सारे मिल के कहिए
तन नानक तेरी वड़ी कमाई, सिद्धां विच आई बाबे की थी सिद्ध को शब्द सांत सिद्धां विच आई, गिण मेला शिव दात दा घट दर्शन आदेश कराई, गिण मेला शिव दात दा घट दर्शन आदेश कराई, सिद्ध बोलन शुभ बचन तन नानक तेरी वटी कमाई, सिद्ध बोलन शुभ बचन चल रहा है। गुरु कारनान गुरु नानक दे कार जिथे चले जाए साथ संगत ए मर्यादा तुहानू किते नहीं मिलनी, आए नू गुरु नानक दे कार विच भोजन मिलदा है, रहन वास्ते जगह मिलदी है, मन दी शांति वास्ते गुरु के शब्द दा कीर्तन मिलदा है। यार न जपो श्री वाहिगुरु जी, एक गुरु नानक दी वडियाई है, गुरु नानक दी कमाई, कोड़ा सी जो कोड़ियां दा लखां दा बनाए, कोड़े राकश ते नजर कीती ता राकश तो देवता बना देता, उचारण करो श्री, कोड़ा सी जो कोड़ियां दा लखां दा बनाए देता, चोर मन होए के रोए के पुकारिया, सज्जन दे नाम हेठां ठगदा जहान सारा, ठगिया गया आप हाथ कन्ना नूं लगा ले, होई शर्म सारी जेड़ी वली कंधारी ताई, एक हाथ नाल जां पहाड़ी नू खिलारे, जदों वली कोल मर्दाने नू भेजिया गुरु नानक ने तीन वेरा उन्हें पानी ना दिता, उल्टा उतो पत्थर रोड़ दिता, ते गुरु नानक ने हाथ उते पत्थर नू ले लिया, उचारण करो श्री, ते बाबे दा पंजा उस पत्थर विच खुब गया जिथे अज गुरुद्वारा पंजा साहब बन गया।
सज्जन दे नाम हेठा ठगदा जहान सारा ठगिया गया आप हाथ कन्ना नू लगा लिया होई शर्म सारी जेड़ी वली किंधारी ताई एक हाथ नाल जां पहाड़ी नू खलारिया केड़े केड़े दसां जेड़े किरती गरीब तारे उवें किवें तारो जिवें लालो ताई तारे। लालो दे घर पहुंच गए गुरु नानक साहब कोदरे दी रोटी खादी आखिया लालो धर्म दी किरत है इस विच मेनू अमृत दा स्वाद आ रहा है। अग श्री मलक भागो दे पूड़ियां विचों लहू पिया निकल ते मलक भागो रो रहा है चरना ते डटा ते भाई लालो दी रोटी विचों गुरु नानक ने दूध कढ़िया अमृत कढ़िया क्योंकि दसां नौआं दी धर्म दी किरत सी ते मलक भागो दी पाप दी कमाई सी प्यार नाल जपो श्री। ताइयें गुरु नानक बोले जिथे मेरा सिख नाम जपे उथे धर्म दी किरत करे जेड़ी घर विच माया आई है ना किरत करके किते पाप दी ना हो ठगी दी ना हो बुरे कर्मां करके ना हो नहीं तां बच्चे विगड़ जाणगे। उच्चारण करो श्री जैसा अन्न वैसा मन जैसा पानी वैसी बाणी प्यार नूं जपो श्री। गुरु नानक पातशाह दा 550 साल प्रकाश पुरब जो अगले साल आ रहे सोने मेरे पातशाह दे आगमन पुरब नूं ए समागम समर्पित है। बेअंत गुरु के कीर्तनियां ने संगतां ने महापुरखां ने आके धन गुरु ग्रंथ साहिब दे चरणां विच हाजरी भरी है। सतगुरु जी कृपा करन इस निमाणे दास दी कुकर दी हाजरी सतगुरु दर ते प्रमाण करन। पता नहीं कौन बख्शिया होया आज संगत विच बैठा होए जिदे सदके आज गुरु नानक साहब साडे सारयां दे गुनाह बख्श दे। गुरु कृपा करे आईयां संगतां नूं सतगुरु जी सारयां नूं खुशियां सब दी यात्रा सफल सब दे घरां विच सतगुरु जी खुशियां बख्शन। आओ प्यार दे नाल गुरु नानक दे गुण गाउंदियां मर्दाना रबाब चुकदा है ते फिर की आखदा है भाई बाला सेवा कर रहा चौर दी मर्दाना रबाब वजा के की कहंदा है क्योंकि बाबा जिथे गया जंगलां विच मंगल ला दिते भाई कुछ भी अवर ना जाना। Saheba, mere saheba.
सिमरिए महादर सिमरिए
श्री गुरु ग्रंथ साहिब महाराज जी का बाबा जी का महाराज जी का मुनि साहब जी समूह महापुरखों दाइया रब रूप संगतां दा धन्नवाद हुण बाकी दे जथियां ने भी हाजरियां भरनियां इसे तरह प्यार नाल सजे रहो और जो MH1 चैनल तो संगतां घरां विच बह के समागम देख रही हैं सिख चैनल उन्हां दा भी धन्नवाद चढ़दी कला टाइम TV वालियां दा भी धन्नवाद है जो इस सारे प्रोग्राम नूं चढ़दी कला टाइम TV वाले आंदे शनिवार ते ऐतवार राती तकरीबन 9:30 बजे तो अपने चैनल ते दोनों दिन दिखाएंगे शनिवार ते ऐतवार सारा समागम संतबाणी.com वालियां दा कीर्तन प्रधाना वालियां दा सब दा धन्नवाद आईयां रब रूप संगतां दा सब दा धन्नवाद दास करदा आए कीर्तनियां जथियां दा हुण प्यार नाल अगला समागम प्यार नाल भाई जसकरण सिंह जी उन्हां तों बाद प्यार नाल भाई अमनदीप सिंह जी ते सोडी साहब साडे बड़े प्यार वाले ते रसिया साहब ये चार जथे नाल भाई प्रेमजीत सिंह जी इकट्ठे ही मैं तां कहना अमृत रस कीर्तन बना दिओ असीं तुहाडे नाल ही पिछे बैठे हां सारे फुल्लां चुक्कां दी खिमां खुशियां बख्शो प्यार साहब सारे फतेह के जाओ जी वाहेगुरु जी का खालसा वाहेगुरु जी की ऐसा कीर्तन करमन मेरे एहां उहां